दोस्तों ये हमारा न्यू चैनल है जिसका नाम है इट्स प्रैंकी और आज हमारा पहला प्रैंक है जिसका नाम है स्नीच प्रैंक। तो सब्सक्राइब करो, लाइक करो, अगर वीडियो पसंद आए तो कमेंट में ज़रूर बताना। ओके। तो अब गाइस हमने आदिल भाई के हाथ में शैम्पू डाल दिया है। हम किसी भी रैंडम बंदे जाके हैंडशेक करेंगे। बाकी आप वीडियो में बने रहिए, आपको पता चल जाएगा। उन्हें बात करा जो। और भाई कैसे हो आप? और भाई तू कैसा है? बस ठीक है। क्या नाम है आपका? मेरा नाम है भाई प्रवीण। तो प्रवीण भाई यार प्यास बहुत, गर्मी बहुत लग रही है। प्याऊ कहाँ पे है? यहाँ पे क्या होगा उधर? यहाँ पे यार गर्मी कितनी है? गर्मी जबरदस्त है भाई यार आपका लुक बस है एकदम। धन्यवाद यार। ठीक है चले, प्याऊ किधर? थैंक यू भैया, धन्यवाद। आजा। क्या ये यहाँ पे क्या है? चीका है क्या है? अरे कोई नहीं, वो छींक मारी ना। छींक मारी यार। तो अरे सिर्फ छींक है यार, इसमें क्या हो गया? लो साफ कर लेना, घर जाके धो लेना। तो यार ये प्यो है ना, अपने प्यो बताया, प्यो बताए आप वहाँ पे जाके धो लेना। आपने जो बात है वहाँ पे चले जाओ। क्या यार, चल ठीक है, धो लेना यार। ऐसे नहीं है, इधर से बोला यार कि है यहाँ पे, इधर से है। अच्छा वाह, कोई नहीं, थैंक यू भैया। छींक आ गई थी भैया। अरे क्या हुआ? छींक आ गई थी। अरे यार कोई नहीं यार, धो लेना आगे। अच्छा बाहर निकल गया? हाँ भटक गया अंदर। हाँ। इधर भी है, इधर भी है। इधर कहाँ पे है गाड़ी? इधर बाहर हमने पता नहीं कहाँ पे गई यार। इधर हाँ देखो गाड़ी कहाँ खड़ी की थी आपने? इधर या इस साइड? वो तो पता नहीं चल रहा है यार हमें। चलो इधर घूमते जाओगे ना। हाँ तो एक तो इधर मिल जाएगा, देखो वो जा रहा है ना एक वो ऑरेंज शर्ट। हाँ तो वो जहाँ जा रहा है ना वो एग्जिट है। ये दीवार जहाँ ख़त्म होती है वो एग्जिट है पहला। और इस साइड अगर जाते जाओगे ना तो बीच में जो भी आएगा तो एग्जिट दिख जाएगा आपको। घूमते जाओगे ना तो दो एग्जिट आएंगे, मिल जाएंगे। थैंक यू भैया। थैंक यू भैया। भैया यहाँ पे यार बाहर निकलने का रास्ता कौन सा है? बाहर निकलना है। हाँ इधर से नहीं, इधर से बोला मैं। कोई कह रहा इधर से है, कोई कह रहा इधर से। यार पता ही नहीं चलता, बाहर से आए हुए हैं, गाड़ी भी नहीं मिल रही हमारी। पीछे से जाना, आगे जाना, कहीं से जाना है यार, कहीं से बाहर निकलना है। वो दिख रहा है सामने। अच्छा वो सामने जो दिख वो रहा है बना हुआ। अच्छा हाँ वहाँ पे गेट है। अच्छा थैंक यू भैया। एग्जिट कहाँ पे होगी? एग्जिट बाहर निकल कर रास्ता। एक वो वहाँ पर है, एक वो सीधा, एक तो यहाँ से है। अच्छा यहाँ से कहाँ से? यहाँ से सीधे चले जाओ यहाँ से बीच में से। अच्छा वहाँ से यूँ? ठीक है थैंक यू भैया। बच चल भैया प्लीज प्रैंक कर रहे हैं। ये शैम्पू है यार, क्या लगा है? शैम्पू ये लो, साफ कर लो। प्रैंक कर रहे हैं, अपने यूट्यूब पे चैनल है, वहाँ पे आपका वीडियो आएगा, देख लो। अरे नाराज मत हो यार, चलता है ठीक है। एक्चुअली शूट कर रहे हैं, प्रैंक छोड़ो, वीडियो देखो वहाँ पे देखो। अरे हेलो चलो कर दो, चैनल सब्सक्राइब करना। ये खा क्या? ये शैम्पू है। हाँ मेरे को लगे था, हाँ शायद मैं यूज़ भी कर चुका हूँ इसको। ठीक है, ये चैनल बता दो। चैनल का नाम इट्स प्रैंकी। चैनल को सब्सक्राइब करना, ये लो साफ कर लो। शैम्पू है ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। ठीक
भाई साहब एक्चुअली हम प्रैंक वीडियो शूट कर रहे थे और सामने हुआ कैमरा हमारा। अरे यार, भाई हेलो कर दे एक बार। जय हिंद दोस्तों। और ये शैम्पू हो गया। शैम्पू था। कोई बात नहीं, कोई ठीक है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, आपकी वीडियो आएगी इट्स प्रैंक की पर। दोस्तों इनका चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना और धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान। हाय कर दो, हाय तो कर दो। और सुनो, हमारे चैनल है यूट्यूब पे।